तो गाइस मॉर्निंग में आ गया था ड्यूटी आने के बाद देख सकते हो थोड़ा बहुत काम है कंप्यूटर में वो खत्म कर रहा हूँ। वो खत्म करने के बाद देखाऊंगा पूरा स्टोर में क्या चल रहा है, तब तक वीडियो को मैं भी देखना। आया अभी अपने देख सकते कम्युनिकेशन में पूरा दिन लगा हूँ। हो एक्सेल का काम और तो जो देखो सिस्टम क्या का चल काम रहा था है, वो सब खत्म कर निकाल लिया। के अभी फिलहाल थोड़ा स्टोर में देख रहा हूँ सब कुछ कैसे चल रहा है, सभी काम कर रहा है कि नहीं। तो वीडियो पसंद आया तो एक लाइक करो यार और थोड़ा सपोर्ट करो। और तो अभी देख सकते हो सब लोग उधर पे थोड़ा थोड़ा पीआरपी कर रहा है, पीआरपी से कर रहा है। अभी फिलहाल मॉर्निंग है ना, तो सबको यहाँ भी एक ऑर्डर आ गया अचानक, तो ये ऑर्डर को पैक करके दे रहा हूँ मैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।